इत्थे जिन्ने भी बंदे फड़ाए गए पेट्रोल दीआं बोतलां समेत फड़ाए गए साजिश करने वाले आ भाव अमित शाह देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वालों भेजा जा रहा है बीजेपी सरकार के आर एस एस के जोड़े गुंडे ने उन्हें वालों यहोजे बंद इतने लड़कियां लड़के की कुछ शर्म की गल करते हैं कदे कहंदा कि मैं व्हाइट हाउस गिरा कदे कहंदा कि मैं फलाने थारे आ जे चो पुछया भी तू किन्ने दिनां दा आया कदे कहंदा 10 दिन तो आया कदे कहंदा 1 दिन तो आया कदे कहंदा कि मैं फैक्ट्री च काम करन गया सा इह किन्ना चिर इस फैक्ट्री च काम करके गया फैक्ट्री वाले तो कह रहे हैं कि आप यहां पे काम नहीं करते अभी स्टाफ बदल चुका हूं बड़े हो रोजाना स्पोक्समैन मैं हरजीत कौर जिथे देखे कि लगातार किसानी अंदोलन घटनावां वापर रही ने अग नूं लैके देख सकते पिछे दो शरारती अंसर भी फड़े गए जिन्हां दे हाथ विच पेट्रोल ते डब्बियां फड़ियां गईयां अज भी एक शरारती अंसर फड़िया गया जिहड़ा कि वड्डी घटना नूं अंजाम देण जा रहा सी पर बलदेव सिंह सिरसा वल्लों काबू कर लिया गया सब तो पहला गल करके पुछदे हां कि इह किस तहत फड़िया गया हुण देखो इह की करन वास्ते इत्थे आ गए जी इह दिल्ली तों आ इहदा नां है अरुण कुमार पिता दा नां जसवीर सिंह है और इह दिल्ली दे रहण वाला है जी और इहने जो दस्सिया कि मैं इत्थे फैक्ट्री च काम करदा हां असीं उस फैक्ट्री च लैके गए उस फैक्ट्री वाले ने कहा कि असीं इहनूं जाणदे ही नहीं और इह आदमी इस तरह का पहली बार नहीं इह हुण तक बहुत सारे फड़ा चुके हैं लेकिन हुंदा की है कि पुलिस नूं फड़ाउण तों बाद इहनां दे पिछे जिहड़े बंदे काम करदे ने जिहड़ी साजिश करन वाले आ भाव अमित शाह देश दे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वालों थापे हुए अगे जिवें कि मनोहर लाल खट्टर उन्होंने जिहड़े अगों बंदे अपने तैयार किए हुए ने जिहड़े इन्हां बंदियां नूं भेजदे ने ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਿੱਛੇ ਇਹ ਇੱਥੋਂ ਪੈਟਰੋਲ ਪੰਪ ਤੋਂ ਫੜਿਆ ਗਿਆ ਔਰ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਕਿ ਸਮਾਨ ਵੀ ਕੋਈ ਫੜਿਆ ਗਿਆ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਲੈ ਕੇ ਅੱਗ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਦੇਖੋ ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਗਲਤ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਆਦਮੀ ਹਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਇਹਨੂੰ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਫੜਿਆ ਜੀ ਤੇ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਤਾ ਫੋਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਤੋਂ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹ ਕਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ 'ਚ ਗਿਰਿਆ ਜੀ ਕਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਫਲਾਣੇ ਥਾਂ ਰਿਹਾ ਜੇ ਚੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਤੂੰ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਆਇਆ ਕਦੇ ਕਹਿੰਦਾ 10 ਦਿਨ ਤੋਂ ਆਇਆ ਕਦੇ ਕਹਿੰਦਾ 1 ਦਿਨ ਤੋਂ ਆਇਆ ਕਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਫੈਕਟਰੀ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸਾਂ ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਇੱਕ ਫੈਕਟਰੀ ਦਾ ਨਾਂ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਪੜਤਾਲ ਹੈ ਇਹ ਮੈਂ ਹੁਣ ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜਾ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਆਹ ਉਸ ਫੈਕਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਹ 'ਚ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇਸ ਫੈਕਟਰੀ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇਹਦੇ ਹੱਥ ਰਜਿਸਟਰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਢਾਵਾਂਗੇ ਸੋ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਇਹ ਆ ਕਿ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਨਵੇਂ ਸੂਰਜ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਅੰਸਰ ਇਹ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਭੇਜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬੀਜੇਪੀ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਆਰ ਐਸ ਐਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁੰਡੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਦਾੜੀ ਹੈ ਇਹਨੇ ਹੁਣ ਰੱਖੀ ਹੈ ਔਰ ਕੇਸ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਜੁੜਾ ਕਰਦਾ ਇਹ ਸਿਰਫ ਇਸ ਕਰਕੇ ਰੱਖੇ ਗਏ ਨੇ ਇਹ 4-5 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਤਿਆਰੀ ਇਹ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ 'ਚ ਭੇਜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਕ੍ਰੀਮ ਸਿਰ ਜਿਹੜਾ ਵੇਚੀ ਮਿਲ ਜਾਣ ਪਤਾ ਵੀ ਨਾ ਲੱਗੇ ਕੌਣ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਆਹ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਫੋਟੋ ਹੈ ਆਹ ਇਹਦੀ ਪਹਿਲੀ ਫੋਟੋ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੀ ਵੇਖ ਲਓ ਜੀ ਫਿਰ ਕਦੇ ਪਿਤਾ ਦਾ ਨਾਂ ਕੁਛ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਦੇ ਕੁਛ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਜੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਇਹਦੇ ਕੋ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਕੀਤੀ ਗਈ ਇੱਥੇ ਪੂਰਨ ਤੌਰ ਤੇ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਆਦਮੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬੀਜੇਪੀ ਤੇ ਆਰ ਐਸ ਐਸ ਵੱਲੋਂ ਸਾਡੇ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਰਹੀ ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮਾਸਟਰਮਾਈਂਡ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿੰਨੀਆਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਘਟਨਾਵਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹਦਾ ਵੀ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਆ ਸਕਦਾ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆ ਹੱਥ ਵੇਖੋ ਨਾ ਜੀ ਹੱਥ ਦੁਬਾਰਾ ਦੇਖੋ ਇਹ ਹੱਥ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੇ ਯੂ ਐਸ ਏ ਏਰੀਆ ਆ ਦਿੱਲੀ ਇਹ ਕਿਉਂ ਆਪਨੇ ਕੀਆ ਇਹ ਕਿਉਂ ਬਾਦਾ ਹੁਆ ਹੈ ਕੀ ਕਰਨੇ ਆਏ ਥੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਮੈਂ ਜੌਬ ਕੇ ਲਿਆ ਆਇਆ ਸੀ ਹਾਂ ਖੜ ਕੇ ਦੋ ਮੈਂ ਜੌਬ ਕੇ ਲਿਆ ਆਇਆ ਸੀ ਸ਼ਾਮ ਕੋ ਮੈਂ ਯਹਾਂ ਸੇ ਨਿਕਲ ਰਹਾ ਥਾ ਇਹ ਕਿਸ ਨੇ ਲਿਖ ਦਿਆ ਆਪਕੇ ਹੱਥ ਮੇ ਯਹਾਂ ਕੇ ਏਰੀਆ ਹੈ ਯਾ ਤੋ ਖਾਸ ਤੋ ਵੈਸੇ ਕਿਸ ਨੇ ਭੇਜਾ ਕਿਸ ਨੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆਪਕੋ ਮੈਂ ਉਸੇ ਨੇ ਭੇਜਾ ਦੇਖੀ
कहाँ पे जॉब कहाँ पे करते थे? लेकिन फैक्ट्री वाले तो कह रहे हैं कि आप यहाँ पे काम नहीं करते। अभी स्टाफ बदल चुका है। स्टाफ बदल चुका है। कितने दिन से आप लापता थे जो काम में काम नहीं गए आप काम पे? कितने दिन हो गए आपके काम पे नहीं गए जो स्टाफ चेंज हो गया आपको पहचान नहीं रहे वो? रात इसने बताया कि मैं तंबाकू को आग लगाने के लिए आया। आप तंबाकू को आग लगाने के लिए आए थे? रात इसने बोला ऐसा। किन्ना ने फड़िया इन्हों नु? सो दर्शको साढ़े नाल इत्थे वीर भी ने जिहड़े कि लगातार इत्थे आ के पूरी सिक्योरिटी रखदे ने कि किहड़ा इत्थे आ जा रहे ने। वीर ने फड़िया विच कित्थे तुहानू फड़िया गया मिलिया? रात इह इत्थों झोपड़ी कोलों फड़िया गया। उस तों बाद च असीं उधर लै गए छन्न दे विच। शक किवें होया तुहानू? शक तां इह बैठा सीगा बाबा जी ने देखिया तां उस तों बाद च सारे जिहड़े मुंडे सीगे ओह वलंटियर सारे उत्थे लै गए। उत्थे जा के गल की होई, इहने इक हरियाणे वाला वीर ओह सिर्फ इत्थों 10 किलोमीटर दूरी ते है, इन्हां दी जिहड़ी लैंग्वेज सेम आ, उन्हें इहदे नाल गलबात करी, उहदे नाल इह मन्निया, उहनूं कहिंदा वी मैं इत्थे अग लाउण वास्ते आया सी। हुण उही गल ते फिर इह मन नहीं रहा। रात इह नशे दे विच सी, नशा जदों उतर गया उस तों बाद च इहनूं पुछिया गया, इहने सारा कुछ कबूलिया। रात हुण क्यों नहीं गल कर रहा हैगा, हुण क्यों नहीं मन रहा हैगा, इस बारे की कहना? देखो मन्नण दा ना मन्नण दा जिहड़ा कारण है ना, इह तुहानूं वी पता है कि इहनां बंदियां नूं स्कूलिंग इन्नी दित्ती हुंदी आ, पढ़ाई इन्नी हुंदी आ, इस करके भी तुहानूं उहनां ने मारना कुटना तां है नहीं, क्योंकि असीं कानून नूं अपने हत्थ 'च नहीं लैंदे कि किसी आदमी दा नुकसान हो जाए तो फिर वो साढ़े ते उल्टा केस पवेगा। इस करके ये जिहड़ी तफ्तीश है ये काम पुलिस दा करना है, साडा नहीं। साढ़े को जिन्ना क मन्निया वो असीं दस्सदा। हुण पुलिस आ गई आ, असीं पुलिस दे जिहड़ा इहनां नूं हैंडओवर कर रहे हां। अगो पहला वाली तां पहला वाले दी तफ्तीश कीती है तुसीं, जिहड़ा तुसीं फड़ाया सीगा कि पुलिस ने उहदे ते परचा दर्ज कीता जां उहनूं अरैसट करके अंदर सुट्टिया हैगा? अजे तक समस्या ही जी, इत्थे जिन्ने भी बंदे फड़ाए पेट्रोल दीआं बोतलां समेत फड़ाए गए, डब्बियां समेत फड़ाए गए, और इत्थे जिहड़ा मतलब कि होर बहुत कुछ करदे हुए इत्थों फड़ाए गए, इत्थे लड़कियां लड़के की कुछ शर्म आउंदी गल करदे आ, पर इह पक्के ही इन्ने कीते हुंदे आ। उस तों बाद जदों पुलिस कोल जांदे आ, पुलिस ते बेचारी है, पुलिस दे उत्ते ते दबाअ ही इन्ना, इन्हां नौकरियां नहीं करनियां, इन्हां दे अपने बच्चे पालने, इस करके इन्हां ते दबाअ होण करके इह नहीं कुछ पुछ कर सकदे, दबाअ ही इन्ना ते इन्ना जी। आप आग लगाने क्यों आए थे? आपको पता नहीं यहाँ पे किसानी आंदोलन चल रहा है, ये भी घर से आकर यहाँ पे बैठे हुए हैं, आग क्यों लगाने आए थे आप? आग लगाने फिर ये आपने हाथ में क्यों नक्शे बने हुए हैं यहाँ पे? आपने ये हाथ में पूरे एरिया का नाम लिखे हुए हैं? नहीं नहीं आप देख सकते हैं कोई नक्शा था? क्या लिखा आप ही खुद ही पढ़ के सुना दो। खाली नाम लिखा हुआ है, यूएसए क्यों लिखा एरिया? यूएसए क्यों लिखा? यूएसए एरिया क्यों लिखा? लिखा तो तू नहीं है ना, आपने लिखा है ना? हाँ सारा पढ़ के सुनाओ क्या क्या लिखा है आप, पूरा पढ़ के सुनाना। हाँ पढ़ो। ये केड़ी लिखा? अरुण कुमार राणा लिखा, दिल्ली दिल्ली प्रदेश लिखा, ये दिल्ली प्रदेश लिखा, ये क्यों लिखा? यूएस एरिया, यूएस लिखा, यूएस एरिया क्यों लिखा? पूरा नक्शा बना के जी पकड़ो। सो दर्शको तुसी देख सकते हो पुलिस प्रशासन भी इत्थे पहुंचा हुआ है इन्हां नूं लेके जान ली। सर एक गल पूछना चाहते हैं, आप इसमें एफआईआर दर्ज करेंगे? साहब रहे जी, नहीं आप ही लेके जा रहे हो, आप एफआईआर दर्ज करवाएंगे इसके ऊपर? आपके साथ बताएंगे कि इसे वेरीफाई करेंगे है कौन कहां का है, पर जो लिखा है ये देख आई वेरीफाई करेंगे इनको, ये पर जो लिखा है आगे देखेंगे यहां देखो वहां जाकर इसका जवाब करेंगे। नहीं जैसे पहले भी इन्होंने पकड़वाए हैं कई, आपने देखा पेट्रोल की बोतल के साथ पकड़ा रखी है, लोगों को बंद कर रखा है, ठीक है, जेल तक भेज रखा है, जेल तक भेजा हुआ जी। सो दर्शको इन्हां दा कहना है कि इन्हें भी पुछ पड़ताल चंगी तरह की जाऊगी, फिर इन्हें भी एफ आई आर जी दर्ज की जाऊगी। सो देख सकते हो पुलिस प्रशासन वालों इन्हों लैके जाया जा रहा है अंदोलन के चक्कर में। सो बने रहे रोजाना स्पोक्समैन दे नाल लगातार इदां दीआं घटनावां इस किसानी अंदोलन दे नाल जुड़ियां वो तुहानूं दिखाउंदे रहांगे। सो इह ओह समान भी तुसीं देख सकते हो जिहड़ा समान इन्हां दे कोलों बरामद होया, आओ तुहानूं दिखा दिंदे आ कि जिहड़ा समान बरामद होया। सो आ समान तुसीं देख सकते हो जिहड़ा इहदे कोलों बरामद होया हैगा,
ਪੈਨ ਡਰਾਈਵ ਕਿਉਂ ਇਹ ਨਾ ਰੱਖੀ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਆ ਦੋ ਪੈਨ ਡਰਾਈਵ ਨੇ ਦੇ ਕੋਲੇ ਦੋ ਪੈਨ ਆ ਫੋਟੋਆਂ ਨੇ ਆ ਇਹ ਕੋਲੇ ਕਾਪੀ ਹੈ ਔਰ ਹੱਥ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ ਇਹ ਕਾਪੀ ਚ ਵੀ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ ਮਿਲਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਵੇ ਦੇਖਿਆ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹਲੋ ਜੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਫੋਨ ਲਾਏ ਗਏ ਸਾਰੇ ਗਲਤ ਕਿੱਦਾਂ ਹੀ ਰੱਖ ਲਿਆ ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਵੀ ਸੀ ਇੱਥੇ ਉਹ ਵੀ ਗਲਤ ਦੱਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਸੋ ਬਣੇ ਰਹੋ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਸਪੋਕਸਮੈਨ ਨੇ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵੀ ਵਾਪਰ ਰਹੇ ਨੇ ਪਰ ਉਹ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਅਨਸਰ ਵੀ ਫੜੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਸ ਘਟਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਇੰਜ਼ਾਮ ਦੇਣ ਲਈ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ ਸਾਰੀ ਹੀ ਅਪਡੇਟ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਸਪੋਕਸਮੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਦਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਧੰਨਵਾਦ।